अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आज हम आपको सिखाएंगे कि बड़ा गोश्त कैसे तैयार किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये पानी ले लेना है डेगची में और ये गोश्त उसके अंदर डाल देना है। इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर, मिर्चें और प्याज। उसके बाद ये अदरक और लहसुन, इसको अच्छी तरह कूट लेंगे। और जैसे ही पानी में उबाल आना शुरू होगा उसके बाद हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। और उसके बाद हम ये मिर्चें भी डाल देंगे। उसके बाद ये टमाटर भी डाल देंगे। छोटे छोटे टमाटरों को काट लेना है आपने। उसके बाद इसको 5-10 मिनट ढक के पकाएंगे। 5 मिनट पकने के बाद अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। हल्दी, तो आप कितना पसंद करते हैं। उसके बाद गरम मसाला, उसके बाद ये धनिया पिसा हुआ जितना आप चाहें। उसके बाद ये लाल मिर्च, आप जितना पसंद करते हैं। इसके बाद इसको हम थोड़ा सा हिलाएंगे और हिलाने के बाद इसमें हम नमक ऐड करेंगे। उसके बाद इसको हम ढक देंगे। 5-10 मिनट के लिए इसको ढक्कन दे दें। अब 5 मिनट मसाले डालने के बाद 5 मिनट के बाद फिर हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। ये लहसुन और अदरक हमने अच्छी तरह कूट लिया था, उसको हमने अब 5 मिनट मसाले डालने के बाद डाला है। इसको फिर हम ढक के रख देंगे। अब ये देखें कितना पानी थोड़ा रह गया है और गोश्त भी हमारा बिल्कुल गल चुका है, पक चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे घी को, वो जितना आप चाहें डाल सकते हैं। उसके बाद 5-6 मिनट के लिए हम इसको ढक देंगे, ढकना दे देंगे। अब आखिर में हम इसमें कौरमा मसाला ऐड करेंगे। दस मिनट के लिए इसको पकाएंगे। उसके बाद ये हमारा गोश्त रेडी हो जाएगा। ये देखें आप 5-10 मिनट हमने दम लगाने के बाद बिल्कुल ये हमारा गोश्त रेडी है। ये आप देख लें इसका ना जी कैसे रंग, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा बना है। खुशबू इतना आ रही है जो आपको क्या बताऊँ मैं। ये देखें कितना खूबसूरत गोश्त तैयार हुआ है जी हमारा। तो ये हमारी वीडियो है, इसको अपने सब्सक्राइब हमारे चैनल को करना है और इस वीडियो को शेयर करना है।